सोचो कि तुम्हारे 50K प्लस फॉलोवर हो, पर किसी टेक्निकल इशू की वजह से तुम्हारा वो चैनल डिसेबल्ड हो जाए जिस पे तुम डेली ग्रोथ देखा करते थे। एक्चुअली उसी सिचुएशन में आज मैं हूँ। मेरा 50K प्लस की फैमिली डिजिटल की दुनिया में एक ही झटके में गायब हो गया। जब भी वो अकाउंट में एक्सेस करता हूँ तो उस पर ये लिखा आता है, ना कोई रीज़न और किस वजह से हुआ कुछ पता नहीं चला। पर मैंने फिर से अपना नया चैनल स्टार्ट करा है और मैंने स्टार्टिंग से कैमरा उठाया है और अपने रील, अपना कंटेंट जो मैंने पूरा लिखा हुआ था उसे मैं फिर से बना रहा हूँ। आई होप तुम पहले की तरह मुझे सपोर्ट करोगे।